हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर हमारा, आपकी अपनी फार्मासिस्ट, और आप देख रहे हैं योर हेल्थ पार्टनर। तो आज हम बात करेंगे इम्यूनिटी और इम्यून सिस्टम के बारे में। तो सबसे पहले जान लेते हैं इम्यून सिस्टम क्या है। बेसिकली इम्यून सिस्टम डिफेंस सिस्टम है जो कि बाहर से कोई भी बैक्टीरिया या वायरस कोई भी पार्टिकल बाहर से अटैक करता है तो उसके अगेंस्ट ये हमारी बॉडी का डिफेंस सिस्टम है जो कि एक्टिव होता है। अ, हाँ, सबसे बेसिकली पैथोजेंस होते हैं जो कि डिजीज़ काज कर रहे होते हैं, और ये हमारी बॉडी में अटैक करते हैं। एंटीजेंस एलर्जेंस कह सकते हैं, जिसके अगेंस्ट एंटीबॉडीज़ हमारी बॉडी में प्रोड्यूस होती हैं। डिफेंस सिस्टम में फर्स्ट लाइन, सेकंड लाइन, थर्ड लाइन है। फर्स्ट लाइन में जो है स्किन आ जाती है, जिसे एपिडर्मिस भी कहा जा रहा है। स्किन जो है सबसे पहले डिफेंस सिस्टम के तौर पे एक्ट करती है, हमारी बॉडी की इम्यूनिटी में सबसे पहले वो एक्ट कर रही होती है। इसमें आप स्क्रीन में देख सकते हैं, डायग्राम सही बताएगी किस तरह से हमारा सिस्टम एक्टिव होता है। सबसे पहले एंटीजन एक्टिव आता है, तो बी सेल एक्टिव होते हैं जो कि CD4 के साथ बाइंड करके टी सेल को एक्टिवेट कर देती हैं, और उसके बाद साइटोकाइंस रिलीज़ होते हैं जो कि फर्दर इसकी डुप्लिकेट्स बनाते हैं। डिफरेंट सेल्स हैं जो कि इसमें इन्वॉल्व हो रहे हैं, बी और टी। पहले बी रिलीज़ होता है, देन टी, देन साइटोकाइंस रिलीज़ हो जाता है। इसके बाद बात करते हैं सेकेंड लाइन डिफेंस सिस्टम की, जिसमें वाइट ब्लड सेल्स आते हैं जो कि हमारी बॉडी के ब्लड सिस्टम सर्कुलेटरी सिस्टम से सिस्टम ऑलरेडी प्रेजेंट होते हैं। तो इसे जो ये जो सिस्टम है, वाइट ब्लड सेल्स बेसिकली ये प्रोसेस करते हैं पैगोसाइटोसिस या मैक्रोफेजेस। होता है ऐसा कि जैसे कोई बाहर से आता है, कोई भी पैथोजन आता है, कोई भी एलर्जन आएगा, एंटीजन आएगा, तो क्या करेगा, वाइट ब्लड सेल उसे अपने अंदर एंगल्फ करके अपने अंदर ले जाएंगे और उससे डाइजेस्ट करें। जिस तरह से कहते हैं ना, कीड़ा खा लेता है, समटाइम आपने फ्लावर्स भी ऐसे देखे होंगे, तो ये वही काम करता है, अपने अंदर उसे खा लेता है। अब हम सिस्टम की इसकी क्लासिफिकेशन की बात कर लेते हैं। दो तरह के इम्यून सिस्टम होते हैं, इनेट और एक्वायर्ड। इनेट में दो चीज़ें आ जाती हैं, फिजिकल बैरियर्स या फिर ब्लड बोर्न। फिजिकल बैरियर्स में स्किन है, म्यूकस है, सैलिवा है, और जीआईटी सिस्टम इन्वॉल्व होगा। उसके बाद जो दूसरा सिस्टम है उसमें फैगोसाइट्स इन्वॉल्व है, जिसमें न्यूट्रोफिल्स, मैक्रोफेजेस, बेसोफिल्स, इजोनोफिल्स, ये सारे नेचुरल किलर सेल्स हैं जो कि फैगोसाइटोसिस भी कर रहे हैं और बैक्टीरिया को किल करने में हेल्प कर रहे हैं। इसके बाद फिर हम आ जाते हैं एक्वायर्ड इम्यूनिटी पे। इसमें टी सेल इम्यूनिटी और बी सेल इम्यूनिटी है। टी सेल इन्वॉल्व हो रहा है, बी सेल एंटीजन के प्रोसेस में लिम्फोसाइट्स प्रोड्यूस होते हैं जो कि प्लाज्मा और बी सेल प्रोड्यूस करवाते हैं, और अल्टीमेटली उन्होंने क्या करना है, किल करना है बैक्टीरिया को। तो इस तरह से ये पूरा सिस्टम इम्यून सिस्टम है जो कि एक्टिवेट होता है। तो आपने लर्न किया इम्यून सिस्टम क्या है, उसके कौन से डिफेंस मैकेनिज्म है, कौन से सिस्टम उसमें इन्वॉल्व है, कौन से आर्गन्स आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, कौन से आर्गन्स उसमें इन्वॉल्व हैं। तो अभी हम बात कर लेते हैं थर्ड लाइन डिफेंस सिस्टम की। इसके बाद हम थर्ड लाइन पे हमारे पास है एंटीबॉडीज़। जैसे कि हमने बात की, हमारी बॉडी में टी सेल और बी सेल इन्वॉल्व हैं। जैसे ही कोई भी एंटीजन बाहर से अटैक करता है, बी सेल ऑटोमेटिकली, हमारी बॉडी ऑटोमेटिकली वाइट ब्लड सेल्स भी उसे इनगल्फ कर रही हैं, एंटीबॉडीज़ भी प्रोड्यूस हो रही हैं। एंटीजन जो है, पैथोजन, कोई भी एंटीजन जो भी आ रहे हैं उसके अगेंस्ट बनेंगे, उसके अगेंस्ट वर्किंग करेंगे। तो बेसिकली आप ये जो इम्यून सिस्टम है, डिफेंस सिस्टम है हमारा बॉडी का। अब इसके बाद एंटीबॉडी प्रोड्यूस हो रहा है, ये भी हमने जिक्र कर लिया। बी सेल को देखते हैं अब क्या है। बी सेल बेसिकली प्रोड्यूस होता है हमारी बॉडी के प्लाज्मा सेल्स में, यहाँ पे बोन मैरो में। इसके बाद जब टी सेल्स की बात करते हैं तो टी मीन्स थाइमस। तो थाइमस में ये प्रोड्यूस होता है, इस वजह से इसे टी सेल कहा जा रहा है। ये पूरा इम्यून सिस्टम आप देख सकते हैं, आपकी स्किन पे आ रहा है। बी सेल और टी सेल भी हैं। पहले बी सेल प्रोड्यूस होंगे जो कि आगे फर्दर जाके टी सेल प्रोड्यूस करवाएंगे। एंटीऑक्सीडेंट वो चीज़ है जो कि ऑक्सीडेशन करवा रुकेगी, और इम्यूनोमोडुलेटर्स जो कि एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस करवा रहे हैं, इम्यूनिटी बूस्ट कर रहे हैं। इसमें इंडिकेशंस हैं कुछ, इनको आगे देख लेते हैं हम। सबसे पहले आ जाता है रनिंग नोज़, ये आप सब जानते हैं। फिर उसके बाद आता है स्नीजिंग, छींके छींके आना, एक्सपल्शन, इनवॉलंटरी एक्सपल्शन ऑफ एयर। और उसके बाद आ जाता है कफ, सोर थ्रॉट, जिसमें पेन होती है। बेसिकली ये वायरल इन्फेक्शन होता है। फिर इसके बाद कफ हो जाती है, ये भी सडन एक्सपोजन होता है। टॉन्सिलाइटिस, इन्फ्लेमेशन ऑफ टॉन्सिल्स। उसके बाद फ्रेंजाइटिस, इन्फ्लेमेशन ऑफ फेरिंक्स। उसके बाद एस्थमा, जैसे कि आप जानते हैं, जिसे हम कॉमनली कहते हैं दमा। इसमें आपको चेस्ट भी कंजेशन होती है, इसमें आपको ब्रीथिंग प्रॉब्लम भी हो रही है। इसके बाद फिर हमने बात की डाइजेस्टिव में एलर्जी की बात है, हाइपर सेंसिटिविटी बेसिकली है। अब हम बात करते हैं इम्यून, बेसिकली इम्यूनिटी से लिया गया है। इस सिरप के लिए क्या क्या इसमें इंग्रेडिएंट्स हैं।
इम्यूनिटी को इम्प्रूव करने के लिए सिरप यूज़ किया जा रहा है। तो हम इसके इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। पहला है ग्लाइसराइज़ा ग्लेब्रा, जो कि एंटी माइक्रोबियल भी है और इम्यूनिटी बूस्टर भी है। सेकंड है कोमीफोरा विक्टी, जिसे गोगलू भी कहते हैं, ये एंटीऑक्सीडेंट भी और हेप्टिक फंक्शंस भी इम्प्रूव कर रहा है। उसके बाद एस्पैरागस रेसिमोसस है, सतावारी भी इसे कहते हैं, ये भी एंटी इम्यून सिस्टम बूस्ट कर। ट्राइफाला चूर्ना, ये भी इम्यून सिस्टम बूस्ट कर रहा है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है जितने भी इंग्रेडिएंट्स आप देखेंगे सारे के सारे इम्यून सिस्टम इम्प्रूव करें, इसके साथ साथ ये एंटीऑक्सीडेंट्स भी हैं और अस्थमा में भी और कफ में भी हेल्पफुल हैं। तो हम बात करें जब इम्यून सिस्टम की डोज़ अगर बच्चों में देखी जाए तो 5 ml है, बीडी में देंगे, और अडल्ट की अगर बात करेंगे 22 साल से बड़े की तो 10 ml है। मतलब बड़े इंसान में 2 टीस्पून लेंगे और बच्चे में 1 टीस्पून देंगे। तो होप सब लोगों को मेरी आज की वीडियो पसंद होगी। सारी की सारी रेलिवेंट है इम्यून सिस्टम से रेलिवेंट, और इसके लिए कौन सी मेडिसिन यूज़ की जाएगी। इसके अलावा मेरी जो इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने के लिए जो मेडिसिन फूड्स हैं वो भी हैं। इसके अलावा कोविड बूस्टिंग फूड्स भी आप वीडियो में सर्च करके देख सकते हैं। कोविड बूस्टिंग इम्यूनिटी कोविड से रेलिवेंट ट्रीटमेंट्स भी वो भी चैनल पे अवेलेबल है। तो कोविड बूस्टिंग फूड्स आप देख सकते हैं, इम्यूनिटी बूस्टिंग फूड्स, या फिर कोविड डाइट प्लान, इस नाम से आप वीडियो सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगी। इसके अलावा ये रिसर्च आर्टिकल है, आप इस इम्यून सिस्टम से इम्यून सीरप से रेलिवेंट आप ये देख सकते हैं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग योर हेल्थ पार्टनर। अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।